الحمد لله الذي لا يبلغ منهجه القائمون ولا يوصي نعماءه القائمون ولا يغطي حقه المشتركون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نحو موجود ولا وقت معدود ولا عدد ممدود ثم الصلاة والسلام التحية والإكرام على رسول الأنام ولعنة الله الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان وَيَبْقَ وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ آپ ذرا تھوڑا سا آگے تشریف لے آئیں, فاصلے بہت ہیں اور بہت افسوس کی بات ہے کہ جگہ بہت زیادہ ہے, مجموع بہت کم ہے. اس سے بڑا افسوس یہ ہے کہ ماشاء اللہ باہر بہت بڑی تعداد ہے اور اندر بہت مختصر تعداد ہے. یہ اللہ کی طرف سے توفیق ہوتی ہے کہ فرش اعلیٰ بچھا ہوا ہے, لیکن کس کو توفیق ہے کہ فرش اعلیٰ پہ آئے, کس کو توفیق نہیں ہے کہ فرش اعلیٰ پہ نہ آئے. میں اپنی گفتگو کے آغاز سے پہلے ایک مثال دیتا چلوں, چونکہ قرآن کے سائے میں گفتگو ہوتی ہے. قرآن واضح طور پہ آواز دیتا ہے کہ جس وقت جنت میں جنتی اپنے بہت آرام کی زندگی گزار رہے ہوں گے, تو جو جہنم کے افراد ہوں گے جن کو جنت نصیب نہ ہوگی, وہ بالکل اسی انداز سے دور سے کھڑے ہو کے جنتیوں کو دیکھ رہے ہوں گے. وہ جنتیوں کو دیکھ سکتے ہیں, جنت میں جا نہیں سکتے. بالکل اختیار اللہ نے یہاں پر دیا ہے کہ فرش اعلیٰ پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو دیکھا تو جا سکتا ہے, لیکن جنہیں توفیق نہیں ہے وہ ہرگز فرش اعلیٰ پہ آ کے بیٹھ نہیں سکتے. ایک صلوات بھیجے بٹ محمد. آگے کو آ جائیں, تھوڑا سا فاصلہ بہت ہے, بے وجہ فاصلے اتنے اچھے نہیں ہوتے. آگے تشریف لائیے. یہ کاظم صاحب بھی آ گئے, شاعر لگا دیجیے. آواز بہت گونج رہی ہے, عجیب ماحول ہے. کیا مجلس ہے, کیا ماحول. مختصر مجلس, اختصار سے کلام, لیکن بہتر معلوم ہوا کہ میری چھوٹی سی گزارش پہ آپ سب لوگ ایک ساتھ بیٹھ گئے. اور یہ ہونا بھی چاہیے, اس لیے کہ ہم اپنی اداروں میں بلا فصل کا اعلان کرتے ہیں. وخلیفتہ بلا فصل کہتے ہیں. جب ہم بلا فصل کا اعلان کرتے ہیں تو پھر ہمارے درمیان میں فاصلے نہیں ہونے چاہیے. آئیے میں اپنی گفتگو کا آغاز بہت تیزی کے ساتھ کرتا ہوں, بغیر کسی تمہید اور بغیر کسی تفصیل و تاخیر کے اپنی گفتگو کا آغاز. ربط مصائب اور مجلس تمام, غور فرمائیے کہ قرآن کریم میں اللہ نے اس بات کا اعلان فرمایا کہ کل من علیہا فان, ہر چیز جو زمین پر ہے وہ فنا ہو جائے گی. دریا فنا ہو جائیں گے, درخت فنا ہو جائیں گے, پہاڑ فنا ہو جائیں گے, انسان فنا ہو جائیں گے, حیوان فنا ہو جائیں گے, چرن فنا ہو جائیں گے, پرند فنا ہو جائیں گے, یعنی جتنی چیزیں زمین پر ہیں وہ فنا ہو جائیں گی. یہ اور بات ہے کہ انسان جب, یہ مولا کائنات کی حدیث ہے کہ انسان دنیا میں ایسی زندگی گزارتا ہے جیسے اس نے مرنا ہی نہیں ہے. جب دنیا میں زندگی گزارتا ہے انسان تو یہ سوچے کہ جیسے اسے مرنا ہی نہیں, لیکن یہ عجیب اتفاق ہے جب مر جاتا ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے وہ جیا ہی نہیں. کبھی غور کیا آپ نے کہ جتنے مرنے والے ہیں وہ مر جاتے ہیں, ایسا لگتا ہے جیسے کبھی وہ تھے ہی نہیں. بہت روتے ہیں ہم, یاد کرتے ہیں, لیکن کچھ دن کے بعد
यादें फना हो जाती हैं, परवरदिगार आवाज़ देता है कोई चीज़ बाकी रहने वाली नहीं है, कुल्लो मन अलैहा फान, जो कुछ भी ज़मीन पे है वो फना होने वाला है, वह यब का वजह रब्बे का ज़ुलजलाले वल इकराम, लेकिन तुम्हारे ज़ुलजलाले वल इकराम रब के चेहरा बाकी रहेगा। अब मेरा यही मौजू है, बहुत तेज़ी के साथ आपकी खिदमत में अर्ज़ करके अपनी बात को ख़त्म करूँगा। बात समझ में नहीं आती कि परवरदिगार अपनी ज़ात के लिए अगर कह रहा है तो सिर्फ इतना ही कहना काफ़ी था कि तुम्हारा ज़ुलजलाले वल इकराम रब बाकी रहेगा, लेकिन ये रब का चेहरा क्यों कहा? कभी गौर किया आपने? एक तो सबसे बड़ा मसला ये है कि जमीन पे जो कुछ है वो फना होगा, अल्लाह कहाँ है? आम तौर से लोगों के लोग ये समझते हैं कि आसमान पर है अल्लाह, और उसके अलकाब में एक लकब हमने वजह किया ऊपर वाला। कभी भी गुफ्तगू होती है तो हर आदमी कहता ऊपर वाला जाने, ऊपर वाला जाने। मालूम होता है कि अल्लाह ऊपर है, वो ज़मीन की बात कर रहा है कि जो कुछ ज़मीन पे है वो फना होगा, सिवाय उसके कि जो तुम्हारे रब का चेहरा है, जो ज़ुलजलाले वल इकराम रब का चेहरा है। अब ये समझ में नहीं आता कि रब का चेहरा कौन सा है, इसका मतलब ये हुआ कि कोई ज़मीन पे ऐसी ज़ात है जिसे वजहुल्लाह कहा जाएगा। और आइए बात मैंने कह दी और आपने सुन ली, लेकिन जब तक कोई कुरान की आयत ना हो, जब तक कोई हदीस कुदसी ना हो, जब तक कोई रसूल की हदीस ना हो, आइमा मासूमीन की हदीस ना हो, उस वक्त तक बात मुहकम नहीं होती। आइए परवरदिगार से मालूम करें, वो आवाज़ देगा तुमने मेरी हदीस कुदसी नहीं सुनी, मैंने पहले ही आवाज़ दी थी कि मैं तो एक छुपा हुआ खजाना था, कुन्तो कंजन मख्फिया, मैं तो एक छुपा हुआ खजाना था, फअहबबतुन उरिफा, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं, फखलकतुल खल्क, इसलिए मैंने एक मखलूक खल्क की है जिसे देखते जाओ मुझे समझते जाओ, उसका चेहरा देखो मेरे चेहरे को समझ लो, उसके हाथों को देखो मेरी अजमत को समझ लो, उसके नफ्स को देखो मेरी अजमत को समझते जाओ, इसलिए कि मैंने इसे खल्क ही इसलिए किया है, इनको देखते जाओ मुझे समझते जाओ। बात वाजे हो गई कि कोई वजहुल्लाह है, कोई नफ्सुल्लाह है, कोई यदुल्लाह है, कोई ऐनुल्लाह है, कोई लिसानुल्लाह है। अल्लाह ने सिर्फ इसलिए खल्क किया है कि इनको देख के इन्हें खुदा मत समझना, बल्कि खुदा समझने की कोशिश करना। बहुत से अफराद उन्हें खुदा समझ बैठे, मौला ने कहा मैं खुदा नहीं हूँ, मुझे देखकर मेरे खुदा को समझने की कोशिश करो। और ये बात मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दी, क्यों? इसलिए कि मैं जोर खिताबत में अर्ज नहीं कर रहा, मैं इस एतवार से अर्ज नहीं कर रहा कि मैं मजलिस पढ़ रहा हूं तो अर्ज कर दूं, नहीं, बल्कि हर फिरके ने इस बात को माना कि एक जात है जो वजहुल्लाह है, जो ऐनुल्लाह है, जो यदुल्लाह है, जो लिसानुल्लाह है, जो नफ्सुल्लाह है, हर फिरके ने माना है। और आप देखिए किताबों को उठाकर, तमाम अहले सुन्नत जब भी किसी सहाबी का नाम लिखते हैं तो उसके आगे लिखते हैं रज़ी अल्लाह, जनाब बिलाल रज़ी अल्लाह, जनाब सलमान रज़ी अल्लाह, जनाब मिक़दाद रज़ी अल्लाह, ये जितने सहाबा हैं उनके आगे लिखा जाता है रज़ी अल्लाह। आज हम पे इल्ज़ाम है रज़ा सिरसी मरहूम कैसे चले गए, उन्होंने कहा कि हम पर इल्ज़ाम है दुनिया का अली को हमने और असहाबे पैगंबर से बढ़ाकर समझा, क्या करें, सूरत हैदर ही कुछ ऐसी थी रज़ा, काफिरों ने भी तो एक रात पैगंबर समझा, वो हमें समझते कि हम आसाब से बड़ा समझते, वो कहते हैं नहीं हम नहीं समझते, बल्कि हर फिरके ने बड़ा समझा। क्यों? इसलिए कि जब भी किसी सहाबी, तारीख के हवाले से बात कर रहा हूं, जब भी किसी सहाबी का नाम लिखा जाता है तो उसके आगे लिखा जाता है रज़ी अल्लाह, लेकिन अजमत अली पे लाखों सलाम कि जब जब अली का नाम लिखा जाता है तो रज़ी अल्लाह नहीं बल्कि करम अल्लाह वजहो लिखा जाता है। ये खुद इस बात का सबूत है कि सारे सहाबा एक तरफ, अजमत अली एक तरफ, इसलिए कि जहां जहां अली का नाम लिखा जाएगा वहां रज़ी अल्लाह लिखा हुआ नहीं देखा जाता बल्कि करमल्ला वजहू। क्यों? इसलिए कि ये वजहुल्लाह हैं, और जब ये वजहुल्लाह हैं तो ये तारीख से साबित है, और सिर्फ तारीख से नहीं बल्कि अहादीस से साबित है कि यही वजहुल्लाह हैं, यही ऐनुल्लाह हैं, यही यदुल्लाह हैं, यही नफ्सुल्लाह हैं। और आइए बात अगर मेरी तक महदूद रहती तो आप कह देते कि आप जाकिर हैं, आप मिंबर से बैठ के मजलिस पढ़ रहे हैं, आप ज़ोर खिताबत में उनको वजहुल्लाह कह गए, लेकिन तारीफ की बात तो जब है कि जब अपना ना कहे बल्कि गैर की जबान हो तारीफ बनने की हो। तो आइए देखिए,
दूसरी खिलाफत का दौर है। हजरत अली अलैहिस्सलाम हज का मौका, खुदा वंदे करीम आपको हज नसीब करे, जब हज पे जाएंगे तो आप उसके मसाइल भी याद करके जाएंगे। हज कैंप लगता है, उसमें मसाइल बयान किए जाते हैं। एक एक मसला इतना सख्त होता है कि आपको अपने ऊपर भी इख्तियार नहीं रहता हज के मौके पर। जो मुबाह चीजें हैं वो भी नाजायज हो जाती हैं। सर के बाल कितने अफराद देते हैं, सर खुजाया और बाल टूट गया। याद रखिए, हज में कफारा देना पड़ेगा। अगर जू मार दी अपनी, कफारा देना है। मच्छर खून पी रहा है, आपने मार दिया, कफारा है। एक एक चीज का कफारा। किसी को आपने अजियत पहुंचा दी, कफारा देना है। किसी के टमाटर रसीद कर दिया, कफारा देना है। हज का मौका है, तवाफ खाना काबा हो रहा है, मौलाए कायनात तवाफ कर रहे हैं, उनसे आगे एक शख्स चल रहा है, उसने गलत निगाह किसी नामहरम पे डाली, जो गुनाह तो है ही, लेकिन तवाफ के दौरान, हज के दौरान और शदीद गुनाह, कफारा देना। मौला पीछे चल रहे थे, जैसे उसे देखा आपकी निगाह पहचान गई, आप आगे बढ़े और एक टमाचा रसीद किया। वो खामोश तो हो गया, लेकिन जब मौला नमाज के वक्त मस्जिद में पहुंचे, खलीफे दोवम भी मौजूद थे, उसने मौका अच्छा समझा, उसने खलीफे दोवम से कहा कि आज तवाफ़े खाना काबा के दौरान अली ने मेरे तमाचा रसीद किया, कसम खुदा की अगर मैं होता तो उसको जवाब देता कि वो बैतुल्ला था, ये वजहुल्ला है। लेकिन ये मेरे जुमले हो जाते। अब खलीफे दोवम का जवाब सुनिए, उसने कहा कि इन्होंने तवाफ के दौरान मेरे तमाचा रसीद किया, तो उन्होंने हसीन जवाब दिया कि मैं क्या करूं, ऐनुल्लाह ने देखा, यदुल्लाह ने मारा, मैं क्या करूं। अब अंदाजा कीजिए। लेकिन आज भी बहुत से अफराद कहते हैं कि ये बचुल्ला कैसे हो गए, चूंकि बच्चे बैठे हुए हैं, इनके लिए मैं कुरान के साए में गुफ्तगू करता हूं, तो कुरान की एक छोटी सी बात आपकी खिदमत में कर दूं, अगरचे बहुत तफसीली है, बहुत तवील है, लेकिन इख्तिसार का मैंने आपकी खिदमत में वादा किया है। कुरान करीम, जनाब साले पैगंबर, अभी आपने सुना मेरी इतनी छोटी सी गुजारिश में माशाल्लाह अजाखाना भर गया। अगर जो मैं देख रहा हूँ अभी भी हमारे जवान तबका बाहर खड़ा हुआ सुन रहा है, पता नहीं क्या अच्छा समझते हैं इसमें कि बाहर खड़े हुए फर्शियादा पे नहीं बैठेंगे, जबकि जनाब सैयदा फर्शियादा पे बैठी हुई हैं, आइम्मे मासूमीन का फर्शियादा पे हुजूर है। हम अगर आइम्मे मासूमीन से इतना दूर भागने लगे कि इतनी बड़ी तादाद बाहर खड़ी रहे, तो हैरत की बात है। अब मैं अपनी हकीकत आपको बता दूँ, मैं अपने ऊपर बड़ा फख्र कर रहा हूँ इस वक्त, मुझे बहुत फख्र हो रहा है कि मैंने छोटी सी गुजारिश की और माशाल्लाह से हमारे बुजुर्गान भी और हमारे जवान भी फर्शियादा पे आके बैठ गए। हालांकि वो अपनी आकबत सुधार रहे हैं, मेरे ऊपर कोई एहसान नहीं कर रहे, अपना अंजाम अपनी आकबत वो सुधार रहे हैं, लेकिन मुझे बड़ा फख्र है कि मेरे बुजुर्ग मेरे खुर्द छोटी सी गुजारिश पे यहाँ तक आ गए। मगर याद रखिए, 1,24,000 अंबिया, 1,24,000 अंबिया अपनी उम्मत को समझाते रहे, बताते रहे, मगर कोई भी उनकी बात मानने के लिए तैयार नहीं हुआ। कुरान से एक मिसाल देता हूं आपकी खिदमत में। जनाब साले पैगंबर नबी आए, आने के बाद समझाया कि मैं अल्लाह का नबी हूं, मुझे मानो, अल्लाह एक है। कहा नहीं, हम तो नहीं मानने के। कह रहे भाई मैं अल्लाह का नबी हूं, तुम्हें समझाने आया हूं। कहा नहीं, हम नहीं मानेंगे आपको नबी। कहा अच्छा, ये बताओ कि तुम कोई मौजूदा देखना चाहते हो। कहा ठीक है, मौजूदा देखेंगे, बताओ क्या मौजूदा देखोगे। अब उन्होंने प्लान बनाया और प्लान बनाने के बाद एक मौजूदा घड़ा और कहा कि ऐसा मौजूदा होना चाहिए कि आप अपना आसा पहाड़ पे मारें। बच्चे भी बैठे हुए हैं, बच्चे जानते हैं कि लकड़ी को अगर पत्थर पे मारा जाए तो पत्थर टूटेगा या लकड़ी टूटेगी। अब देखिए कैसी बातें कर रहे हैं वो, कि आप अपना लकड़ी का आसा पहाड़ पे मारें, पहाड़ छिगाफ हो जाए। क्या ये मुमकिन है, पहाड़ छिगाफ हो जाएगा। कहा कि अपना आसा पहाड़ पे मारे आप, पहाड़ छिगाफ हो जाए, और सिर्फ छिगाफ ना हो बल्कि उसमें से एक ऊंटनी बरामद हो। बताइए, पत्थर में से कहीं ऊंटनी बरामद होगी पहाड़ में से, और सिर्फ ऊंटनी बरामद ना हो बल्कि उस ऊंटनी के साथ साथ एक छोटा सा बच्चा भी हो। और कर रहे हैं आप, कुरान पढ़ रहा हूं मैं आपके सामने, उस ऊंटनी के साथ एक छोटा सा बच्चा भी हो। फिर एक शर्त और सुनिए मौजूदे की, सिर्फ यही मौजूदा नहीं है कि आप असा मारिए पहाड़ छिगाफ हो जाए,
पहाड़ में से ऊँटनी बरामद हो, ऊँटनी के साथ एक बच्चा भी हो, नहीं, बल्कि वो ऊँटनी इतना दूध दे कि सारी बस्ती वाले एक दिन ऊँट उसका दूध पिए और एक दिन वो छोटा सा बच्चा उसका दूध पिए। कितनी जस्ट अपोजिट बातें हैं। जनाबे साले अल्लाह की कुदरत पर यकीन रखते थे, उन्होंने सारी बातों को तस्लीम किया। कहा तुम ये मौजज़ा देखना चाहते हो, ये मौजज़ा तुम्हारे लिए मुश्किल है लेकिन अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह कादर मुतलक है, हर चीज पर कादर है। मौजज़ा दिखाएंगे, ऐलान हो गया। सुबह में लोग पहुंच गए पहाड़ के नजदीक, जनाबे साले पहुंचे, असा को हवा में लहराया, सारी उम्मत ने देखा। अब जो असा मारा तो पहाड़ छिगाफ हो गया, और पहाड़ छिगाफ ही नहीं हुआ बल्कि पहाड़ में से ऊँटनी बरामद हुई, ऊँटनी के साथ उसका बच्चा बरामद हुआ। और ये पूरी तफसील है कुरान करीम में, आपका दिल चाहे तो पढ़ लीजिएगा। वो एक दिन पूरी कौम दूध पिया करती थी, एक दिन वो छोटा सा बच्चा दूध पिया करता था, मैं अपनी मंजिल तक आ गया। ये बहुत सिलसिला तवील है, बहुत दूरानी किस्सा है, कुरान करीम में बहुत तफसील से दिया हुआ है, लेकिन मैं अपने मंजिल तक पहुँचना चाहता हूँ। क्या अंदाजा कीजिए कि जनाबे सालेह ने असा मारा पहाड़ पर, पहाड़ में से एक ऊँटनी बरामद हो गई जो नाक़े सालेह कहलाती थी, लेकिन कुरान करीम में सूरह वशम्स में उसको नाकतुल्लाह कहा गया। रसूलुल्लाह नाकतुल्लाह व सुक्या है, ये नाकतुल्लाह कैसे बन गया, अल्लाह का नाका कैसे हो गया। मुहक्किकीन ने बताया कि जो पहाड़ शिगाफ करके निकले वो नाकतुल्लाह हुआ करता है। बात समझ में आ गई कि जो पहाड़ को शिगाफ करके निकले वो तो नाकतुल्लाह बन जाए, जो काबे की दीवार को शिगाफ करके बरामद हो, अगर वो वजहुल्लाह कहलाए तो दुनिया को किस बात पे इतराज। और फरमाया आपने, ये वो सिलसिला था कि अगर अल्लाह की कुदरत पे यकीन रखा जाए तो अल्लाह की कुदरत बहुत कामिला है, और इतनी कुदरत कामिला कि शायद मैंने किसी मजलिस में से पहले कहीं अर्ज किया था कि जो नामुमकिन चीजें हैं उसके लिए उसने आवाज दी कि हमने एक मजहर अजायब भेजा है, अजायबात को जाहिर करने वाला, यानी दुनिया जहां जाके हैरान हो जाती है वहाँ वह मजहर अजायब जाकर उस मंजिल को आसान कर दिया करता है कि तुम हैरान हो, तुम परेशान हो, आओ हम इस मंजिल को आसान कर दें। मैंने आपकी खिदमत में शायद इससे पहले कभी अर्ज किया था कि जनाब इनू का दौर कुदरत कामिला देखिए अल्लाह की, और उससे अंदाजा कीजिए कि अल्लाह इतना कादर मुतलक। जनाब इनू का दौर उम्मत बहुत परेशान कर रही है, कहना नहीं मान रही, जाहिर सी बात है उम्मत का मिजाज है, कभी किसी नबी का कहना नहीं माना। नतीजा हुआ कि जनाब नू बहुत परेशान हो गए, और इतना परेशान हो गए, इतना परेशान हो गए कि आखिर में अल्लाह जगह पर रदगार अब तो इस कौम के ऊपर अजाद नाजिल कर दे, मेरा कहना नहीं मानती। अल्लाह ने कहा नू अभी और सब्र करो, अभी और रुक जाओ। कहा नहीं परवरदिगार, ये कहना नहीं मानती, अजाद नाजिल कर। कहा अच्छा नू ऐसा है कि मैं एक तूफान भेजूंगा। अरे ताऊ पे तूफान आया था, और भी तूफान आते रहते हैं, कितने तूफान आते हैं, लेकिन दुनिया में ऐसा तूफान न आया न कयामत तक कोई तूफान आएगा। इसलिए कि जनाब नूह का तूफान इतना खतरनाक कि पहाड़ों की चोटियां डूब गई थी। अब जनाब नूह से कहा कि अच्छा नूह ऐसा करो कि हम तूफान भेजेंगे, तुम एक कश्ती बनाओ। अब जनाब नूह बैठ गए कश्ती बनाने, आज का दौर तो है नहीं, बहुत आसानी के साथ अगर कश्ती बनाने के लिए कहा जाए तो एक दिन में कश्ती बना के तैयार कर देगा, लेकिन उस दौर में, और बहुत तफसील है कुरान करीम पढ़ रहा हूँ आपकी खिदमत में, अगर पूरी तफसील बयान करूँ जनाब नूह की कश्ती की तो शायद रात गुजर जाए और मजलिस तमाम ना हो। इसलिए कि जनाब नूह की कश्ती के लिए ये नहीं कहा था कि आरा मशीन पर जाके तख्ते ले आओ और कश्ती बना दो, नहीं, बल्कि खजूरें जो तुम खाते हो उसकी गुठलियाँ बो, जब उसमें से दरख्त पैदा हो तो उसे काटो, उसके तख्ते बनाओ। अंदाज किया आपने, अल्लाह ने इतनी मोहलत दी उम्मत के लिए, और कश्ती बनने के लिए तैयार हो गए, तख्ते तैयार हो गए। जनाब नूह ठोका बीटी करने बैठ गए, एक चाहने वाली ज़ईफ़ा आ जाती थी और रोज आना सुबह को आगे बैठ जाया करती थी, शाम तक जनाब नूह से पूछती थी नूह क्या कर रहे हो, नूह ये कश्ती क्यों बना रहे हो, का तूफान आएगा कश्ती पानी में चलेगी, का यहाँ तो दूर दूर तक कहीं पानी नहीं। यानी जितना जनाब नूह उसको सेटिस्फाई करते थे, जितना उसे मुतमईन करने की कोशिश करते थे, इतना वो बेचैन हो जाती थी, इतना वो लश्ती चली जाती थी। आखिर को जनाब नूह परेशान हो गए उससे भी,
अगरचे चाहने वाली थी, गौर कीजिएगा अल्लाह की कुदरत, अगरचे चाहने वाली थी लेकिन जनाबे नू परेशान हो गए कि नू ये कील यहाँ भी क्यों ठोकी। अच्छी बात है कि आप बेहतर जानते हैं, जो साहिब जो मुईन हैं यानी शादीशुदा अपराध हैं वो जानते हैं कि मिजाज क्या होता है सिनफ नस्वा का, ये कील यहाँ क्यों ठोकती। अच्छा अगर ये कील यहाँ ठोक देते तो क्या होता। जनाबे नू परेशान हो जाया करते थे। एक मरतबा घुट के उससे कहा कि ज़ईफा तो अपने घर जाके बैठ, जब तूफान आएगा तो मैं तुझे बुला लूंगा। उससे घुट के कहा कि जा तू अपने घर जाके बैठ, अपनी झोपड़ी में जाके बैठ, जब तूफान आएगा तो मैं तुझे बुला लूंगा। अब जनाब इन्होंने इत्मीनान से कश्ती बनाई, हज़्ब वादा तूफान आ गया और तूफान ऐसा खतरनाक तूफान कि पहाड़ की चोटियां डूब गईं। जो जनाब नूह की कश्ती में आया वो बच गया, जो दूर रहा वो गर्क हो गया, हलाक हो गया। इसीलिए तो नबी ने कहा कि हुसैन मेरी कश्ती का नाम है, जो इनके करीब आ गया वो बच गया, जो इनसे दूर रहा वो हलाक हो गया। आज भी बहुत से लोग फर्ज अदा से दूर रहना चाहते हैं। याद रखें जो इनके करीब आ गया वो बच गया, ना जा निजात पा गया, और जो इनसे दूर रहा नतीजा ये हुआ कि जो जनाबे नूह के कश्ती में आ गया वो बच गया। हत्ता के बेटा जौजा, अब मैं जाहिर बात है इख्तिसार का वादा कर चुका हूँ, तफसील की गुंजाइश नहीं। वो ज़ईफा जनाबे नूह की रिश्तेदार नहीं थी, मगर एक जुमला कहने का दिल चाहता है कि वो ज़ईफा कितनी तादुदार थी कि जब जनाब नूह ने उससे कहा कि तू अपने घर पे जाके बैठ, तो ऐसी घर पे जाके बैठी कि उसने इताद करके दिखा दिया कि नबी का हुक्म कैसे माना जाता है। लेकिन कुछ अजवाज नबी ऐसी भी थी कि नबी ने कहा घर बैठो, वो मैदान तक नजर आई। भाई मैं जनाब नूह की जौजा की बात कर रहा हूँ, जनाब नूह की जौजा का नहीं, हम तुम्हारे साथ नहीं चलेंगे, हम तो पहाड़ों की चोटियों में चले जाएंगे। बेटे के साथ चली गई पहाड़ की चोटी पे, नतीजा क्या हुआ कि डूब गई, गर्क हो गई, हलाक हो गई। अब जो तूफान थमा, कुरान पढ़ लो मैं आपके सामने, अब जो तूफान थमा रुका और जनाब नूह की कश्ती जमीन पे आई, पानी खत्म हो गया, तो जनाब नूह को एहसास हुआ कि चलो अपने घर की तलाश। सही तो बात है, अपने वतन अपने घर से हर आदमी को मोहब्बत होती है, उनको यकीन तो था, इसलिए कि ये बेहतरीन इमारतें, ये आज के दौर की बात है, बच्चों के लिए अर्ज कर रहा हूँ। उस दौर में सीमेंटेड मकान आते ही होते थे, जनाब नूह का दौर है, घास फूस के मकान, झोपड़ियाँ मामूली सी, फूंक मार दो तोड़ जाए, और इतना ज़बरदस्त तूफान, उसमें जनाब नूह के घर का बाकी रह जाना नामुमकिन बात। लेकिन जनाब नूह को इश्तियाक पैदा हुआ कि चलो अपने घर जाके देखूं क्या हाल है, निशान अपने घर का जाके देखूं, कुछ बता ही नहीं बता। चले, नबी थे, अल्लाह ने मदद की, घर के निशान तक पहुंच गए कि यहाँ पे मेरा घर हुआ करता था। अपने घर पे जैसे ही पहुंचे तो ठिठक गए, एहसास हुआ अरे मैंने तो ज़ईफा से वादा किया था कि तूफान आएगा तो मैं तुझे बुला लूंगा। हैरान हो गए, परेशान हो गए। कुछ ही फासले पर उस ज़ईफा का घर है, कहा चलो आओ उस ज़ईफा के घर जाके देखूं। करीब पहुंचे, चटियल मैदान, सब कुछ बर्बाद हो चुका था, सब कुछ तूफान से खत्म हो चुका था। अब जो दूर से देखा तो अंदाज हुआ कि यहीं पर ज़ईफा का मकान हुआ करता था। आगे बढ़े तो एक झोपड़ी नजर आई, ये कुरान पढ़ रहा हूं मैं आपके सामने, एक झोपड़ी नजर आई। यकीन नहीं हुआ जनाबे नूह को, इसलिए कि जब जनाबे नूह का मकान बाकी ना बचा तो उस ज़ईफा का मकान कैसे बाकी बचता। लेकिन एक झोपड़ी नजर आ रही, करीब पहुंचे, आंखों पे हाथ फेरा तो झोपड़ी है, ये तो ज़ईफा का मकान है। करीब पहुंचे, उसे छू के देखा, कहीं मेरी निगाहें धोखा तो नहीं कर रही। उसे छू के देखा तो वाकई वो घर है, वाकई वो झोपड़ी है। हैरान हो गए और अपने यकीन कामिल के लिए उस ज़ईफा का नाम लेके आवाज दी। इधर नूह ने आवाज दी, उधर ज़ईफा ने कहा नूह क्या तूफान आ गया। जैसे जनाबे नूह ने उसका आवाज दी तो ज़ईफा ने अंदर से पुकारा कि नूह क्या तूफान आ गया, और जितना साजो सामान वो समेट सकती थी
वो सारा साजो सामान तैयार रखा था, पर जैसे नूह ने आवाज दी उसने अपना सामान उठाया और झोपड़ी से बाहर को आगे पूछने लगी, हे नूह आसार तो मालूम नहीं हो रहे, क्या तूफान आ गया जो तुम मुझे बुलाने के लिए आ गए। कुदरत कामिला पे यकीन कीजिए, अल्लाह के कुदरत पे यकीन कीजिए कि उस ज़ईफ़ा ने आवाज़ दी कि नूह क्या तूफान आ गया, पर जनाब नूह ने अपने घर से खड़े होके जब इस झोपड़ी का जायजा लिया था तो हैरान हो गए थे, उसके बाद जब करीब आए अपनी आंखों पे हाथ फेर के फिर झोपड़ी को देखा तो हैरान हो गए, उसके बाद जब झोपड़ी को छू के देखा तो हैरान हो गए, उसके बाद जब ज़ईफ़ा को आवाज़ दी और ज़ईफ़ा ने पलट के जवाब दिया कि नूह क्या तूफान आ गया तो और ज़्यादा हैरान हो गए, लेकिन जब ज़ईफ़ा को बाहर आते हुए देखा कि वो साजो सामान लेके बाहर को आ रही है अब और परेशान हो गए, लेकिन अब परेशानी का कोई चारा नहीं था, हाथों को जोड़ के आवाज दी, परवरदिगार मेरी समझ में नहीं आता कि तूफान नूह में सारी दुनिया तबाह हो गई, आखिर इसकी झोपड़ी कैसे बच गई, आखिर ये ज़ईफ़ा कैसे बच गई। अल्लाह ने आवाज दी थी, नूह परेशान क्यों हो, अरे वादा तुमने किया था वफा हमने कर दिया, तुमने इससे कहा था जब तूफान आएगा तो हम तुम्हें बुला लेंगे, तुमने वादा किया था, क्योंकि तुम्हारी चाहने वाली थी तो इतने जबरदस्त तूफान आने के बाद भी हमने इसकी इसलिए हिफाजत कर ली ताकि दुनिया हमारी कुदरत पे यकीन कर ले कि अगर हम किसी चीज को बचाना चाहें। शायर ने शेर कहा है कि फानूस बन के जिसकी हिफाजत खुदा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। तो परवरदिगार जिसकी हिफाजत करता है वो तूफान नूह में भी बाकी रह जाया करती है, और परवरदिगार जिसे नीस तो नाबूद करना चाहता है वो चाहे कितने ही बड़े किले में रहने वाला क्यों ना हो, कितने ही बड़े महल में रहने वाला क्यों ना हो, लेकिन जब वो बर्बाद करना चाहता है तो इसीलिए कुरान करीम में उसने आवाज़ दी, कुल्लु मन अलैहा फान, जो कुछ भी ज़मीन पर है वो सबका सब हलाक होने वाला। वजबका वजह रब्बे का जलजलाल वल इकराम, और सिर्फ अल्लाह की ज़ात में सिर्फ उसका चेहरा बाकी रहने वाला है। अब आपने अंदाज़ा किया कि अल्लाह की कुदरत ये है कि जिसे चाहे हलाक करे और जिसे चाहे वो तूफान नूह से भी बचा ले, और यही वो मंजिल है कि जनाब अम्मार का दौर है, एक अली का जाने वाला सख्त तरीन गुनाह का मुर्तकिब हो गया, और जब उसने गुनाह कर लिया तो जनाब अम्मार से जिक्र किया कि मुझसे गुनाह सरज़द हो गया, मैं मौला का चाहने वाला हूँ। देखिए चाहने वाला कैसा हुआ करता है, इसका अंदाज़ा कीजिएगा कि जो हकीकी चाहने वाला होता है अल्लाह भी उसकी हिफाजत करता है और मोहब्बत अहले बैत भी उसकी हिफाजत करती है। जनाब अम्मार से कहा कि जनाब अम्मार मुझसे गुनाह हो गया, मैं अली का चाहने वाला हूँ। कहा अच्छा, मैं कहता हूँ मौला के करीब पहुँचे, कहा मौला ये आपका चाहने वाला है इससे गुनाह सरजद हुआ और ये खुद इस बात का इकरार कर रहा है कि मुझसे गुनाह हो गया। मौला ने कहा चूंकि इसने इकरार कर लिया और चूंकि ये मेरा चाहने वाला है तो इसकी तीन सजाएं हैं, लेकिन इख्तियार इसका है, चूंकि ये मेरा चाहने वाला है ना और इसने इकरार कर लिया तो अब सजाएं तीन हैं, लेकिन उन तीन सजाओं में इख्तियार इसका रहेगा कि ये कौन सी सजा को कबूल करता है। कमाला बताइए कौन कौन सी सजा है। कब पहली सजा तो यह है कि तेरे ऊपर दीवार गिरा दी जाए और तू दीवार के नीचे दबके मर जाए, पहली सजा। दूसरी सजा यह है कि तुझे भड़कती हुई आग में डाल दिया जाए और तू आग में जल के मर जाए, और तीसरी सजा यह है कि तुझे तलवार से कत्ल कर दिया जाए। अब आप बताइए सबसे आसान सजा कौन सी है इसमें, आग में डाल दिया जाए वो आसान है। हमें वतन जाना कब नसीब होगा, लेकिन हाँ अजीजो ये वतन को याद करने वाली सकीना कि जो वतन को याद करते करते इस अंदाज से इस कैदखाने में रोती थी कि सारी बीवियां तड़प के खामोश हो जाया करती थी और कहती थी सकीना खामोश हो जाओ, सकीना खामोश हो जाओ। तारीफ बताती है कि जिस वक्त दर जिंदान पर बैठा करती थी और आसमान पर नजर करती थी, परिंदों को जाते हुए देख के पूछती थी पुप्पी अम्मा आखिर ये शाम को परिंदे किधर जाते हैं, पुप्पी जवाब देती थी कि इस सुबह को दाना चुनने जाते हैं, शाम को अपने घरों को वापस चले जाते हैं। एक चीख मार के आवाज देती थी ए फूफी अम्मा, अरे हमें अपने वतन जाना कब नसीब होगा।
जज़ाकअल्लाह, आपकी आवाज़ ज़िक्रिया बुलंद हो गई। खुदा इन आवाज़ों पर रहमत नाज़िल करे। ज़रा अंदाज़ा कीजिए, ये बच्ची अपने बाबा को याद करती रही, अपने वतन को याद करती रही। एक रात में सकीना बेदार होकर गिरिया करने लगी। बीवियों ने पूछा, ए बेटी तुम घबरा गई, आखिर तुमने कुछ ख्वाब में देखा है? कहा, फूफी अम्मा, अभी अभी अपने बाबा को मैंने देखा था, अपने बाबा को मैंने आते हुए देखा। मुझे आगोश में लेके बाबा ने कहा, बेटी अब तुम्हारी परेशानी के दिन खत्म हो गए, अब मैं तुम्हें लेने आ गया। अरे मेरे बाबा मुझे लेने आए हैं, कैथाने के किस गोशे में उनको तलाश करूं? ये कह के गिरिया करती चली जाती है। आए मेरे बाबा, रबाब ने सीने से लगा दिया, सब बीवियां समझ गई, अरे सकीना के आखिरी शब है। गिरिया मुका में मसरूफ हो गई। वाह मुसीबत, वाह हुसैना के नारे बुलंद होने लगे। सकीना को रबाब ने तसल्ली दी, अपनी आगोश में ले जाया, अपनी आगोश में लेके इस अंदाज से तसल्ली दी कि सकीना को फिर से नींद आ गई। लेकिन अब जो शाना हिलाया तो सकीना इस दुनिया से रुखसत हो चुकी थी। एक कोहराम बरपा हो गया। वाह सकीना, वाह हुसैना। जज़ाकअल्लाह, आपकी आवाज़ ज़िक्रिया बुलंद हो गई। बस आखिरी जुमला मजलिस तमाम। हाँ अज़ीज़ो, सकीना इस दुनिया से रुख़सत हो गई। कैसी गुर्बत का आलम है अज़ीज़ो, यहाँ पानी नहीं है, यहाँ कफन नहीं है, यहाँ कोई दफन का अहतमाम नहीं है। सैयद सज्जाद ने ज़िंदान शाम में कब्र खोदी, एक गसाला को बुलाया, गसाला गुस्ल देने के लिए पहुँची, चीख मार के क्रिया करती है। उससे मालूम किया गया, अरे रोने का सबब क्या है? क्या इस बच्ची को कोई ऐसा मर्द था कि इसका लिबास इसके जिस्म की खाल से चिपक गया? जब जब छुड़ाना चाहती हूँ, खाल उगड़ने को तैयार हो जाती है। सैयद सज्जाद ने कहा, ये गसाला, और ये जुल्म न कर, इसे कोई बीमारी नहीं थी बल्कि कूफे से शाम, करबला से कूफा, इतने ताजियाने जज़ाकअल्लाह। आज की शब्द-ए-दारी जनाबे सकीना मुल्कों में सकीना की जानिब से है। फुर्सत दीजिए हुसैन को, फुर्सत दीजिए रबाब को, फुर्सत दीजिए सैयदा को। आखिर जुमले हैं, आपका गिरिया मौला कबूल कर ले। खुदा इन आवाज़ों पर रहमत नाज़िल करे कि जो जनाबे सकीना की शब्द-ए-दारी में शिरकत करने के लिए आए हैं, उनकी आंखों से ऐसे जारी हैं, उनकी आवाज़ें गिरिया बुलंद हो गई। बस आखिरी जुमले और मजलिस तमाम। सकीना को दफन कर दिया, रिहाई हो गई, कैद खाने से सब रिहा हो गए। जब काफला चलने को तैयार हो गया, ज़ैनब ने देखा एक बीवी कम है, समझ गई कौन बीवी हो सकती है। आप मुतवज्जे हो गए, दौड़ी हुई कैद खाने में पहुंची, क्या देखा? रबाब खबरे सकीना से लिपट हुई बहन कर रही है। ए मेरे लाल सकीना, शौक था मदीने जाने का, हम रिहा हो गए, चलो मदीने काफले जा रहा है। ज़ैनब करीब पहुंची, शाना हिलाया, ए रबाब चलो काफला जाने के लिए तैयार है। एक अजीब जुमला कहती है, अरे ज़ैनब मैं कैसे मदीने जाऊं, मेरी एक अमानत करबला में सो गई, एक ज़िंदाने शाम में सो गई, मैं मदीने किस मुंह से जाऊं? वाह, और बता वाह मातम हुसैन।